कुछ ऐसे पक्षी जिनकी आवाज सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। नंबर 1, शूबिल। नंबर 2, लून। नंबर 3, व्हाइट बेलबर्ड। नंबर 4, हॉर्न स्क्रीमर। इन चारों पक्षियों में से सबसे ज्यादा खतरनाक आवाज आपको किस पक्षी की लगी? कमेंट में जरूर बताइएगा और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल से बने रहिए।